अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद और आप देख रहे हैं क्रिकेट चैनल। तो इस वीडियो में एक ब्लूटूथ का अनबॉक्सिंग करने वाला हूं और इसके साथ एक फोन का जो मैंने परचेज किया ऑनलाइन दराज पीछे से। तो यहाँ पर इन दोनों को हम लोग अनबॉक्सिंग करेंगे। तो इट्स मी हुज़ैफा एंड यू वाचिंग क्रिकेट चैनल एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ब्लूटूथ की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ब्लूटूथ हम लोग खोल रहे हैं। तो ये हुआवे की तरफ से है, यानी ओप्पो की तरफ से। तो ये ब्लूटूथ है, इसके साथ एक कनेक्टर भी मिला है और ब्लूटूथ। तो ये कुल मिलाकर 300 रुपये पर मुझे पड़ा था ये ब्लूटूथ। और इसके साथ ये फ़ोन भी जो मैंने 2000 पर खरीदा था, कैमन से G5 फ़ोन है। तो यहाँ पर इसके साथ एक कनेक्टर एंड ये ब्लूटूथ है। इसे ओपन करके दिखाते हैं आप लोग को ये ओपन हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि इसमें लाइटिंग ऑन ऑफ हो रही है, यानी ये काम कर रहा है। तो इसलिए ये ओप्पो का ब्लूटूथ है। इसे हम लोग इस कनेक्टर से चार्ज करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग ऑफ करेंगे तो रेड डॉट यानी ये ऑफ हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको साइड पर रख देना है और फ़ोन की अनबॉक्सिंग करनी है। तो फ़ोन की आप लोग को यहाँ पर से सबसे पहले इसको खोलना है। इसको खोलने के बाद यहाँ पर सामने आपको फ़ोन मिल जाएगा। तो यहाँ पर सिंपल फ़ोन है जो मैंने सबसे पहले खोला भी था, चेक किया। उसके बाद आप लोग को अनबॉक्सिंग वीडियो भी दिलाई। तो यहाँ पर G5 जो रेड एंड वाइट कलर का है, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का वो फ़ोन है। इसको अगर आप लोग खरीदना चाहते हैं तो इसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप लोग डायरेक्ट ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं दराज ऐप से। तो इसको जल्दी से ओपन करते हैं। तो ओपन होने के बाद आप लोग देख रहे हैं कि G5 माई फ़ोन यानी यहाँ पर ओपन हो रहा है। तो इसलिए मैं अपने फ़ोन यहाँ पर बैकग्राउंड की वॉइस क्यों ऑफ कर रहा हूँ, क्योंकि साइड में कुछ शोर था, इसलिए मैंने अपने बैकग्राउंड की साउंड चेंज की। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा फ़ोन आ चुका है। तो यहाँ पर मैंने इसमें ये फ़ोन सिम डाला हुआ है। अगर आप लोग हमारे साथ कनेक्ट हो चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर, तो इंस्टाग्राम की आने वाली वीडियो पर मैं आईडी बनाऊंगा, वहाँ से आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना, क्योंकि इस वीडियो का लाइक का टारगेट है सिर्फ 40, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग नंबर भी देख सकते हैं कि मैं नंबर भी डायल कर रहा हूँ। तो क्योंकि मैं यूट्यूब पर डेली बेस पर वीडियो अपलोड करूँगा, इसलिए कि मेरा चैनल मोनेटाइजेशन के लिए बस थोड़ा ही काफ़ी है। तो इसलिए 2-3 दिन के बाद मेरा चैनल मोनेटाइजेशन के लिए इनेबल हो जाएगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कैमरे को देख सकते हैं, कैमरे में लाइटिंग, तो आप लोग को पता चलेगा कि हाँ ये वाकई फ़ोन बड़ा ज़बरदस्त है। तो बस अगर वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करें कि जब भी हम यूट्यूब पर नई वीडियो अपलोड करते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपकी सबसे पहले होगी। तो बेल नोटिफिकेशन से क्या होगा कि जब भी हम यूट्यूब पर नई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और अगर आप लोग इंस्टाग्राम पर हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो उसकी लिंक में आने वाली वीडियो का इंतज़ार करना, उसकी लिंक मैं वहाँ दे दूँगा। तो चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर देना। ओके, अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।